एक ऐसी टनल जिसमें आज भी एक प्रेत आत्मा का वास है, जहाँ पे आज भी एक इंसान के चीखने की आवाज सुनाई देती है। मानो वो आत्मा का उस टनल से बहुत पुराना वास्ता है। ये टनल कालका से शिमला जाने वाले रूट में पड़ती है, एक ऐसी खौफनाक टनल जिसे लोग टनल नंबर 33 के नाम से भी जानते हैं। तो हमारी हॉन्टेड प्लेस की सीरीज में आज एक ऐसी टनल की स्टोरी बताने जा रहा हूँ जिसका नाम बरोक टनल या जिसे टनल नंबर 33 भी कह सकते हैं। तो ये बात है 20वीं सदी की, जब ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा कालका शिमला मार्ग पर 1144 मीटर लंबी एक टनल बनाने का काम किया जा रहा था, जो दुनिया की सबसे सीधी टनल बनने वाली थी। और इस टनल को बनाने की जिम्मेदारी कर्नल बरोक को सौंपी गई थी। और ये जो टनल थी पहाड़ों को काट कर उसके बीच से बननी थी। उस दौरान पहाड़ों को काटने के लिए बड़ी बड़ी शीशों और एस्टिलीन का यूज किया जाता था। इंजीनियर कर्नल ने सबसे पहले पहाड़ों का मुआवजा लिया और पहाड़ों के दोनों तरफ मार्क लगाए और अपने मजदूर को सुरंग खोदने का आदेश दिया। उनके अनुमान यह था कि सुरंग के दोनों छोर खुदाई करते वक्त आपस में मिल जाएंगे, मगर कर्नल के अनुमान के हिसाब से उसका एकदम उल्टा हुआ और सुरंग आपस में मिली ही नहीं। उनकी ये पहली नाकामयाबी ब्रिटिश सरकार को पसंद नहीं आई और उन्हें लगा कि सरकार का इस पे अपना फालतू पैसा बर्बाद कर रहे हैं, और सरकार ने उनके काम को रोक दिया और कर्नल बरोक के ऊपर जुर्माना भी लगा दिया गया। और उनके मजदूर ने भी उनकी इस हार पर उनको ताना मारने लगे। कर्नल बरोक इस बात से बहुत परेशान थे और एक सुबह जब वो अपने कुत्ते के साथ टहलने निकले तो वो उसी सुरंग के सामने खुद को गोली मार देते हैं और उन्हें वहां देखने वाला कोई नहीं होता है। खून से लथपथ उस इंजीनियर की बॉडी घंटों वहीं पड़ी रहती है और बहुत देर के बाद गांव वाले वहां पहुंचते हैं और उनकी बॉडी को उसी टनल के सामने ही दफन कर देते हैं। और इंजीनियर की मौत के बाद सन 1900 में एच.एस. हार्लिंगटन ने इस टनल को दोबारा बनाना शुरू किया और 1903 में ये टनल बनकर पूरी हुई। और ये टनल बनाने में हार्लिंगटन की मदद चैल के बाबा बालुक ने भी की थी और इस टनल का नाम ब्रिटिश सरकार ने उसी इंजीनियर के नाम पे बरोक टनल रख दिया। और उस इंजीनियर के मरने के बाद और उस टनल के बनने के दौरान उस टनल के पास बहुत सी घटनाएं घट चुकी है और वहाँ के स्थानीय लोगों का ये भी मानना है कि इस टनल पे आज भी उस इंजीनियर की आत्मा रहती है और रात के वक्त इस टनल के पास आज भी कोई नहीं जाता। और अगर कोई जाता भी है तो उसे अजीब सी करहाने और रोने की आवाज़ सुनाई देती है। अगर इस टनल के अंदर की सारी लाइट बुझा दी जाए तो इस टनल के अंदर का मंजर बहुत ही डरावना होता है। एक बार ब्रिटिश सरकार ने इस टनल को बंद करने का फैसला भी लिया था, मगर उस टनल को आज तक बंद नहीं किया जा सका और आज भी कोई भी वहां जाकर उस खौफनाक आवाज को सुन सकता है, यहाँ तक कि आप भी।